हूँ तैबा अली और इस वक्त आप देख रहे हैं पब्लिक हब। मैं मौजूद हूँ कराची के इलाके मलीर में और आज कराची में तेज़ बारिश की पेशगोई की गई थी जो कि बिल्कुल ठीक साबित हुई। कराची के इलाके जिसमें बफर जोन, लियाकताबाद, गुलिस्तान जौहर, नाज़िमाबाद में तेज़ बारिश हुई और इन इलाकों में गुलिस्तान जौहर और लियाकताबाद में ओले और बर्फ़ भी पड़ती नज़र आई, जिसके बाद कराची का मौसम मज़ीद खुशगवार और ठंडा हो गया। शायद ही कराची के अवाम ने यह मंज़र पहली दफ़ा देखा हो कि बर्फ़ और ओले वो भी कराची में, तो वो ये मंज़र देखकर बहुत ही खुश नज़र आ रहे हैं और एक दूसरे के साथ सोशल मीडिया पर तस्वीरें और वीडियोस भी शेयर कर रहे हैं। नहीं सब लगेगा आपके भाई। ओले गिरना शुरू हो गए कराची में।